दोस्तों तो आज हम लोग चेक करने वाले हैं आईफोन का 3 पिन फास्ट चार्जर। देखते हैं इसकी क्या परफॉर्मेंस है। तो हमने चार्जिंग लगा दी है, तो अभी देखते हैं कि कितने मिनट में कितने परसेंट करता है ये। तो देखें आप भाई 76% है, इस टाइम 76% है। तो देखते हैं 2 मिनट में कितने परसेंट करता है ये। टाइम हो रहा है 9:55, आपके सामने ही चल रहा है। तकरीबन 1 मिनट में 1% बढ़ाई है इसने, और ये अभी 9:57 हो चुके हैं, लेकिन ये अभी तक भी 77 ही है। देखते हैं क्या है। और ये देखिए 9:58 हो गए और वो 78 हो चुका है। तो इसका मकसद ये है कि ये 1 मिनट में 1% करता है ये चार्जिंग। ये 3 पिन ओरिजिनल चार्जर है आईफोन का। तो ठीक है भाई, आपने ये देख लिया। तो इंशाल्लाह आपको अगला जो चार्जर है वो किसी भी टेक्नो का या एमआई का, किसी भी अगली जो वीडियो आएगी वो इन दोनों में से ही आएगी, किसी एक चार्जर की। तो ठीक है भाई, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं अगली वीडियो में।